हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। ये सर हमारे पास में आए थे जिनको कि लो बैक पेन की काफ़ी शिकायत थी और प्रॉब्लम इतनी थी कि जब ये हमारे सेंटर पे आते थे सर तो एक हॉकी स्टिक लेकर के आते थे, अपने बच्चे के साथ में आते थे। चलने में काफ़ी ज़्यादा दिक्कत थी, फुट ड्रॉप पूरी तरीके से हो रखा था। फुट ड्रॉप होने का मतलब है कि काफ़ी हाई लेवल की इंजरी होना इधर L4 L5 में और L5 S1 में, जिसकी वजह से नर्व कंप्रेस कर रही थी और इतना ज़्यादा कंप्रेशन था कि वो फुट तक पहुंच गया था। चलने में काफ़ी दिक्कत थी। एक मेजर एक्सीडेंट भी इनका हो चुका है। ये पहले की MRI है, फिल्म देखिए आप इसमें, रिपोर्ट हमारे मोबाइल में, इनके मोबाइल में रखी हुई है, जिसमें सीवियर कंप्रेशन था। ये 2019 की MRI है, जिसमें सर्वाइकल रीजन में भी काफ़ी दिक्कतें थी। और ये अभी रिसेंट MRI है जिसमें कि मिरेकल चेंजेस मिले, जादुई चेंजेस मिले ऊपर वाले की कृपा से, और नर्व कंप्रेशन काफ़ी हद तक ठीक हो गया। इनका जो स्टिक लेकर के चलते थे वो छूट गया, पैरों में मूवमेंट आ गया। सर्जरी इनकी प्लान थी कि सर्जरी तुरंत कराइए। अभी मेरे ख्याल से हमारे पास काफ़ी टाइम से आ रहे हैं, कोई सर्जरी वगैरह की कोई बातचीत नहीं है, कोई मेडिसिन नहीं दे रहे हैं, पहले से काफ़ी अच्छे हो गए हैं। और ये एक चैलेंजिंग केस था जिसको हम जब ट्रीटमेंट कर रहे थे तो इनको भी हमने बताया था कि एक बार हम ट्राई करके देखते हैं, अगर होता है ठीक है, नहीं तो फिर हम सर्जरी के लिए जाएंगे। लेकिन ऊपर वाले की कृपा से बहुत आराम है। किसी को इनका रिपोर्ट्स वगैरह चाहिए तो वीडियो में नंबर है, आप चाहें तो इसको स्टडी कर सकते हैं, देख सकते हैं। सर से हम जानना चाहते हैं कि इतने दिन से हमारे पास में आ रहे हैं, क्या एक्सपीरियंस आपका रहा हमारे सेंटर में? बहुत एक्सपीरियंस रहा सर। जब मैं आया था शुरुआत में तो एक हॉकी लेके आता था और मेरा बेटा मुझे पकड़ के आपके पास लाया था। उसके बाद मेरा पैर लेफ्ट हैंड वाला काम ही नहीं करता था और इस समय मैं पूरा काम करता हूँ। अपने कोर्ट कचहरी में वकालत भी करता हूँ, कोर्ट में जीना वगैरह खूब चढ़ लेता हूँ, मुझे कोई दिक्कत नहीं है। शायद अब टहलने के लिए सुबह में वॉकिंग करता हूँ, 2.5-3 किलोमीटर में पैदल भी चलता हूँ। चलिए बहुत बढ़िया। इतने टाइम से हमारे पास में आ रहे हैं और इतने ढेर सारे मरीजों को आपने देखा है, यहाँ पे भी देखा, कृष्णा नगर में देखा, तो उन सबका क्या एक्सपीरियंस रहा? बहुत चैलेंजिंग केसेस आपने सभी हमको बताते हैं कि मैं यहाँ आने के बाद मुझे बड़ा रिलीफ मिला है, बहुत अच्छा लग रहा है। मतलब काफ़ी लोगों ने मुझे बताया, तारीफ किया कि डॉक्टर साहब ने मुझे वो सर्जरी के लिए बताया डॉक्टर ने, और मुझे इसमें बिल्कुल ठीक कर दिया। चलिए बहुत बढ़िया। इधर बीच इतने पेशेंट हमने देखे, किसी को मेडिसिन, पेन किलर, कोई आपने हमें मना किया मेडिसिन मत लीजिए। तो ये जो आम पब्लिक के लिए क्या मैसेज है आपके पास? मैं ये कहता हूँ कि डिवाइन फिजियोथेरेपी हमारे डॉक्टर पुनीत चौबे जी के पास आइए। ये सर्जरी से पहले एक बार इनसे जरूर मिलिए और माता रानी कृपा होगी कि जैसे मैं ठीक हो गया हूँ वैसे आप लोग भी सब लोग ठीक हो जाएंगे। बहुत बढ़िया, थैंक यू सर। आपको परमिशन चाहिए क्या दूसरे लोगों को वीडियो दिखा सकते हैं? बिल्कुल दिखा दीजिए। ठीक, थैंक यू। ठीक है, अभी एडजस्टमेंट करेंगे सर। एडजस्टमेंट कर रहे हैं, नेक में भी दिक्कत है इसलिए नेक का एडजस्टमेंट कर रहे हैं। रिलैक्स रखेंगे, आगे खोल करके, बस डन। बढ़िया, पेट के बल जाएंगे, ढीला छोड़िए, बस लंबी सांस छोड़िए, बस बहुत बढ़िया, गुड, परफेक्ट। वॉक करके आइए, थोड़ी रिलैक्स रखिए, ठीक है, आराम से रखिए, बॉडी को लूज रखिएगा, ठीक, बस ठीक, रिलैक्स। आप बॉडी को लूज रखिए और ढीला छोड़िए, और ढीला छोड़िए, और ढीला छोड़िए, और ढीला छोड़िए, ढीला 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 ढीला, बस ठीक कर लीजिए। हमने ट्रीटमेंट किया है 1 से 2 मिनट का, जिसमें कायरोप्रैक्टिक एडजस्टमेंट किया और उसके बाद में सर की वॉकिंग का पैटर्न जो था काफ़ी चेंज हो गया। हमने वॉकिंग पे भी रिकॉर्ड करी। कैसा अभी लग रहा है आज के एडजस्टमेंट के बाद? बहुत बेहतर, काफ़ी अच्छा लग रहा है। अच्छा लग रहा है, चलने में अच्छा लग रहा है, चलने में भी आज अंतर लग रहा है। अंतर लग रहा है। चलिए ठीक है, थैंक यू। टेस्ट लगा लो।